हिकअप्स यानी हिचकी आना, इनवॉलेंट्री रिफ्लेक्स आर्क है ये। तो क्या है ये हिचकियाँ? अचानक से डायफ्राम जब कॉन्ट्रैक्ट कर जाए, इनवॉलेंट्री कॉन्ट्रैक्शन होना डायफ्राम का, उसके कारण ये हिचकियाँ बनती हैं। इसके कारण क्या है? तो पहला है गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लेक्स, दूसरा है हर्निया, तीसरा है रैपिड ईटिंग, बहुत जल्दी जल्दी खाना, या फिर बहुत ज्यादा एयर एक साथ सॉलो कर लेना, एक्सेसिव एयर ले लेना अंदर, बहुत तेज हंसना, लाफिंग विगरसली, या फिर कार्बोनेटेड ड्रिंक्स लेना, या अल्कोहल है, स्पाइसी फूड है, बेवरेजेस हैं कुछ, या फिर ब्रेड वगैरह, ये सब ज्यादा खाना, इस वजह से भी हिचकियाँ आती हैं। तो इनकी होम्योपैथिक मेडिसिन क्या हैं? बहुत सी दवाएं हैं जो इन हिचकियों को ठीक करने में हेल्पफुल हैं, जैसे कि जिनसेंग है, मैकफॉस, नक्स वोमिका, एसाफोइटिडा एंड लाइकोपोडियम एंड इवन मैनी मोर। ये पेशेंट टू पेशेंट डिफरेंट करती हैं। आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं ये जानने के लिए कि आपको कौन सी दवा लगेगी। बाय बाय।